अब ये जो वीडियो रहने वाली है ये फुल प्राइस के साथ रहने वाली है। अगर फिर भी अगर किसी का प्राइस छूट जाए बताने से तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर देना, वहां जाकर आपको प्राइस पता चल जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। तो बहुत ही स्पेशल मोल्ड लॉन्च किया है मार्केट में। अभी मैं सही बताऊं, हमने लॉन्च भी नहीं किया है, अभी आया ही है बस। तो आप आगे तो आपके चैनल पे ही इसका उद्घाटन कर देते हैं हम लोग। रबड़ की क्वालिटी की अगर हम बात करें, 100% गारंटी मिलेगी इस मोल्ड के साथ। अगर कभी बबल की शिकायत आती है, मोल्ड हम वापसी भी ले लेंगे। बबल की शिकायत बिल्कुल नहीं आती है। अब ये लॉक हो गया है, अब ये ग्लास नीचे नहीं गिरेगा, अभी ग्लास नीचे नहीं गिरेगा। और समीर जी, एक और दूसरी खासियत बताऊंगा मैं आपको। जब हम ये मशीन में लगाते हैं और ये नीचे आता है, तो आपने देखा होगा पहले मशीनों को हमें 2 स्टेप चाहिए होती थी कि 2 स्टेप मशीन चाहिए ही चाहिए, क्योंकि पहले यहाँ पे आके वो मशीन थोड़ी नीचे आती है। इसको एज में, जैसे भाई लोगों आपको बहुत प्रॉब्लम आती होगी कि जब हम सफाई करते हैं टच बंद हो जाती है कई बार। हाँ, और समझ ही नहीं आता कि टच बंद हुई क्यों है। वो जनरली गलत केमिकल को यूज करने की वजह से होती है। हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज समीर, न्यू गैजेट नगरी में आपको स्वागत है। आपके काफी सारे कमेंट आ रहे थे मेरे पास कि प्रोफेशनल टूल्स को लेकर कि बेस्ट सर्विसेज के प्रोफेशनल टूल्स दिखाए जाएं हमें, कि मार्केट में क्या अपडेट नहीं आई है और क्या नहीं। आज हमारे साथ हैं शैलेंद्र जी, वो हमें बताने वाले हैं कि इनके पास कौन कौन से बेस्ट सर्विसेज में टूल्स हैं जो कि लेटेस्ट अपडेट हुए हैं। 1 बाय 1 अगर आप वीडियो में बने रहेंगे तो फुल डिटेल के साथ मैं आपको ये वीडियो बना के दिखाने वाला हूँ। हेलो सर। हेलो सर, आपका चैनल पर स्वागत है। प्लीज बताइए कि आपके पास तो प्रोफेशनल टूल्स बहुत सारे दिख रहे हैं। हाँ जी, 1 बाय 1 बताइए कि ये प्रोफेशनल टूल्स हम कहाँ यूज कर सकते हैं और किस रेंज में आते हैं ये। बिल्कुल, हमारे पास प्रोफेशनल भी है, नॉर्मल भी है। आज मैं आपको प्राइजेस भी बताऊंगा और उनकी क्या काम करते हैं वो भी बताऊंगा। ठीक है। जैसे हम बात करें फ्लक्स की, जो नॉर्मल फ्लक्स होता है बहुत तरीके का आता है। आप देखेंगे 10 रुपए 20 रुपए की डब्बी भी आती है और 300 रुपए का बिल्कुल 5 ml 10 ml भी आता है। ठीक है। तो डिफरेंट क्वालिटी के फ्लक्स होते हैं। जो हमने अपनी स्टडी करी है वो पाया है कि फोंगकोंग का जो फ्लक्स है वो वर्ल्ड नंबर 1 फ्लक्स है। तो हम कोशिश करते हैं कि हम फोंगकोंग का फ्लक्स सेल करें। ये आप देख सकते हैं फोंगकोंग का फ्लक्स है, बेस्ट क्वालिटी का फ्लक्स है। उसी की तर्ज पे हमने यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास बेस्ट सर्विसेज का फ्लक्स है। ये भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का फ्लक्स है। फ्लक्स जरूरी क्यों होता है? अगर फ्लक्स अच्छी क्वालिटी का होगा तो उसमें जो क्रोजन आने की शिकायत आती है, या थोड़े टाइम बाद आईसी लगाई और आईसी थोड़े टाइम बाद फिर से ड्राई हो गई, वो प्रॉब्लम नहीं आती। और उसके बाद अगर हम दूसरे टूल्स की बात करें तो एक ऑक्सीडाइजेशन रिमूव फ्लक्स है। ये बिल्कुल डिफरेंट फ्लक्स है, मेड इन इंडिया फ्लक्स है। ये अगर हम बात करें तो बाहर कहीं भी अवेलेबल नहीं है। इसमें खासियत क्या है, जैसे क्या होता है हम जब आईसी उतारते हैं तो कई बार कुछ बॉल्स ब्लैक हो जाती हैं और वो प्रॉपरली क्लीन नहीं होती। इस फ्लक्स की मदद से हम क्लीन कर सकते हैं और इसकी जो कीमत है मात्र 150 रुपये इसकी कीमत है। और उसके बाद अगर हम बात करें पीपीडी की, फोंगकोंग की और बेस्ट सर्विसेज की दोनों पीपीडी हमारे पास अवेलेबल हैं। जो फोंगकोंग की पीपीडी है उसमें खासियत क्या है कि ये इसकी जो बॉल्स हैं अंदर शोल्डर बॉल्स हैं वो बहुत पतली होती हैं, जिसकी वजह से ये बहुत अच्छी क्वालिटी की पीपीडी मानी जाती है। आपको अगर पीपीडी चेक करनी है तो आप चेक कर सकते हैं बॉल्स की क्वालिटी के साथ कि बॉल्स जितनी पतली बॉल्स होंगी उतनी अच्छी शोल्डर पेस्ट होगी। और अगर हम बात करें, एक और नई चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देखेंगे ये हमारे पास है एक टिप क्लीनर। जी हाँ फ्रेंड्स, क्या होता है हमारी टिप बार बार हम साफ करते हैं, रोजिन में डुबोते हैं, वो टिप बार बार आपकी काली पड़ती रहती है। थोड़ी देर ठीक रहती है, काली पड़ जाती है। लेकिन अगर आप इसके अंदर टिप डालेंगे और निकालेंगे वो काली नहीं पड़ेगी। इसकी ये खासियत है। और अगर हम बात करें और टूल्स की, यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्वीजर्स हैं, बहुत टाइप की अलग अलग ट्वीजर्स हैं यहाँ पे लगी हुई। सर, मगर ट्यूजर के अंदर तो ऐसे होता है, काफी कस्टमर ऐसे हैं कि वो सोचते हैं कि जो 500 साढ़े 500 रुपए की ट्यूजर आती है वही बेस्ट होती है। क्या इसके लिए पैसा ज्यादा खर्च करना जरूरी होता है? जी बिल्कुल जरूरी नहीं है। जो 500 साढ़े 500 रुपए की ट्वीजर बेच रहे हैं, मुझे नहीं पता वो कैसे बेच रहे हैं। जो मेरे पास उसी क्वालिटी की, उससे बेहतर क्वालिटी के जो ट्वीजर्स हैं वो मात्र 200 रुपये में अवेलेबल है। जैसे अभी मैं बात करूँ, एक कस्टमर मेरे पास आए थे, मार्केट से 550 रुपये की ट्वीजर लेकर आए। मैंने देखा नॉर्मल ट्वीजर थी, आई मैसा के लिए, बस उसमें थोड़ा आगे से डिफरेंट टाइप की ट्वीजर है। यहाँ पे मैंने उनको दिखाया, मैंने कहा ये ट्वीजर देखो मेरी, उन्होंने वो ट्वीजर मैच करी, बिल्कुल सेम टू सेम ट्वीजर थी। और ये ट्वीजर हम 200 रुपए की यहाँ पे सेल कर रहे हैं। फ्रेंड, ट्यूजर के साथ जैसे सर ने अभी हमें बताया कि मार्केट में जो ट्यूजर मिल रही है वो तकरीबन 5 साढ़े 500 रुपए की ट्यूजर है, और इनके बाद 200 में सेम वैसी ही ट्यूजर मिल जाएगी। और ट्यूजर के साथ साथ यहाँ पर तो मैं देख रहा हूँ काफी सारे प्रोडक्ट और भी रखे हुए टूल्स के। सर, ये इसके बारे में बताइए, ये काफी छोटा सा लग रहा है। जी हाँ बिल्कुल,
ये एक पीसीबी स्टैंड है। जनरली क्या होता है आज की डेट में सभी जो रिपेयरर है माइक्रोस्कोप के नीचे रिपेयरिंग करते हैं। जो बड़े स्टैंड होते हैं उनमें प्रॉब्लम क्या आती है कि जैसे हमने पीसीबी लगाया हुआ है, हम इसको घुमाएंगे तो वो माइक्रोस्कोप से आउट हो जाता है। आउट हो जाता है जी, बिल्कुल। तो इसीलिए ये वाला स्टैंड बनाया गया है, ये आउट ना हो। और साथ में ये जो दिए गए हैं, जब हम आईसी निकालते हैं तो आपका जो स्क्रैपर होता है वो 0.12 mm का होता है, तो उसको 0.6 बनाने के लिए इससे घिसना पड़ता है। तो कहीं और ना घिसना पड़े, यहीं से आप उसको घिस के उसको कम कर सकते हैं। जी बिल्कुल। और भी अगर हम बात करें, यहाँ पे आपको एक और मैं नया प्रोडक्ट दिखाता हूँ। यहाँ पे 51 मेगापिक्सल का कैमरा, ये जैसे कि आप देख रहे हैं 41 मेगापिक्सल का आपको कैमरा नजर आ रहा होगा। अभी तक आपने मार्केट में देखा होगा 43 का देखा होगा, 42 का देखा होगा, 38 के आसपास का देखा होगा। सर ये इतना मेगापिक्सल का कैमरा कैसे पॉसिबल है? जी बिल्कुल पॉसिबल है। 51 मेगापिक्सल का ये कैमरा है, बहुत हाई क्वालिटी कैमरा है। और अगर हम प्राइसेस की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ 8500 रुपए में ये अवेलेबल पॉसिबल है सर। जी बिल्कुल पॉसिबल। मार्केट में ब्लू कलर का एक कैमरा आता है, तकरीबन 10-10.5 हजार के अराउंड आता है, वो भी तकरीबन ये तो आपने 51 बताया, वो तकरीबन 42 के 41, 42, 43 आ रहे हैं। वो भी मेरे पास अवेलेबल है। वो मेरी शॉप पे अगर कोई भी आता है, मैं 8000 रुपए का वाला कैमरा उनको दे दूंगा। ठीक है। और जैसे कि आगे भी देख रहे हैं, जैसे कि अब काफी डिमांडेड चलती है आजकल, जैसे काफी हमारे भाई एंड्रॉइड रिपेयर कर रहे होते हैं, इन्हें बूट केबल की जरूरत पड़ती है। सर ये इसके बारे में कुछ बताएं। जी बिल्कुल, बूट केबल है, काफी टाइप की आती है। आप मैं दिखा भी देता हूँ आपको। ये काफी सस्ती और अच्छी बूट केबल है। और आप देखेंगे इसमें जैक, देखिए कितने सारे जैक हैं इसमें। और जैक के साथ साथ जैसे कि आप देख रहे हैं, इसके हर जैक के ऊपर एक स्लिप चढ़ी हुई है। वो किस लिए? अगर हमारी वायर वगैरह जैसे हिलती रहती है वो ब्रेक हो जाती है, वो ब्रेक भी नहीं होगी। और साथ में सेफ्टी की अगर बात करें तो आप जैसे कि देख रहे हैं, इसके अंदर भी एक सर्किट दिया गया है। ये सर्किट से क्या होगा, जो भी हमारी पावर सप्लाई से वोल्टेज निकलती है, ये इसको कंट्रोल करके रखता है, जिससे कि हमारा सेट डेड होने का रिस्क नहीं रहता। जी बिल्कुल बिल्कुल, आपने सही बताया। और भी यहाँ पे कई नई चीज़ें हैं। जैसे मैं एक आईफोन लवर्स के लिए बहुत बढ़िया चीज़ दिखाने जा रहा हूँ। जनरली क्या होता है, जब लोग हैंडसेट खोलते हैं तो उसके आईफोन के स्क्रू छोटे बड़े होते हैं, और वो गलती से कहीं के कहीं लगा देते हैं और सेट डैमेज हो जाता है। तो उसके लिए ये हर एक मॉडल का अलग अलग इसके अंदर है। मैं दिखाता हूँ आपको। ये जो इसका बेस है, बेसिकली ये मैग्नेटिक है। ठीक है, ये बेस आपका मैग्नेटिक है और इसमें अलग अलग मॉडल से डायग्राम दिए गए हैं अलग से। हाँ, कि कहाँ पे कौन सा स्क्रू है। जैसे ही आप सेट खोलें वहाँ पे वो स्क्रू रखते चले जाएं। तो इससे तो हमें ये बेनिफिट भी मिलता है, अगर हमारा कोई थर्ड पार्टी बंदा, मतलब जैसे लास्ट कस्टमर भी देख रहा है, वो भी अगर खुराप आती है, वो डिस्प्ले वगैरह अगर चेंज करना चाहता है, बिल्कुल तो वन टाइम में इसका मतलब इस डायग्राम से वो भी चेंज कर सकते हैं। बिल्कुल स्क्रू के लिए बहुत अच्छा है। जनरली स्क्रू होल की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा आती है, इससे वो स्क्रू की प्रॉब्लम आनी बंद हो जाएगी। और एक और मैं आपको नई चीज दिखाता हूँ। ये देखिए, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये वो चीज है जो कि ढूंढने से भी नहीं मिलती। इसका क्या होता है सर, इससे क्या होता है, इसके बारे में कुछ बताएं। ये बेसिकली मदरबोर्ड है विदाउट कंपोनेंट। इसके अंदर कोई भी कंपोनेंट नहीं है। जनरली हम सेट रिपेयर कर रहे होते हैं, हमें कोई ट्रैक फाइंड करना है, कोई ट्रैक मिसिंग है, तो दूसरे मदरबोर्ड की जरूरत पड़ती है। तो उसमें कई बार क्या होता है कि दूसरा मदरबोर्ड खराब है, कोई ट्रैक शॉर्ट हो रहा है, तो हम ढंग से उसको ढूंढ नहीं पाते। इसलिए ये विदाउट कंपोनेंट मदरबोर्ड है। इससे हम इजीली ट्रैक वगैरह फाइंड करने में बहुत आसानी है। किस रेंज में मिलेगा सर? ये सस्ते हैं, लगभग 250-300 रुपए से शुरू होकर 600-700 रुपए की रेंज में मॉडल सारे मिल जाएंगे। जी हाँ, आईफोन के सारे मॉडल्स इसमें मिल जाएंगे आपको। और वही आईफोन की अगर हम बात करें, आईफोन का ये कनेक्टर है। अगर चार्जिंग की प्रॉब्लम है और वो हमें चेक करनी है तो अब ये आपने देखा होगा, ये छोटा सा कनेक्टर किस लिए, क्योंकि काफ़ी सारे फ़ोन हमारे ऐसे होते हैं कि वारंटी के अंदर भी होते हैं, और जो वारंटी के अंदर हमारे फ़ोन होते हैं उसको हम ओपन नहीं कर सकते, क्योंकि अगर 1% वो रिपेयर नहीं हुआ तो वो सर्विस सेंटर जाने लायक भी नहीं रहेगा। तो इससे हमारे के सारे ट्रैक जो आप देख रहे हैं वो हमें बाहर ही इजीली मल्टीमीटर से ट्रैक करने के लिए मिल जाते हैं। ये जिग इस काम आएगी। सर ये कितने में होगी, कितने की? ये आपको मिल जाएगी सर सिर्फ और सिर्फ 100 रुपए में, 100 रुपीज़। 100 रुपीज़ में ये आपको जिक मिलने वाली है। और इसके साथ आगे भी अगर हम वीडियो पे कंटिन्यू रहे तो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर। सर इसके बारे में बताइए, B&R का काफ़ी नाम है, और ये क्या चीज़ है? बेसिकली ये स्क्रैपर है। जब जो ग्लूड आईसी होती है उसको जब हम निकालते हैं, उससे पहले उसे ग्लू कट करना होता है। तो अलग अलग यहाँ पे स्क्रैपर होते हैं, अलग अलग यूजेज होते हैं। ग्लू कट करने के लिए भी होता है, जो आईसी के नीचे का ग्लू है उसको कट करना और आईसी को उठाने के लिए ये बहुत ज्यादा काम आता है। और सर जैसे कि वो पेस्टेड आईसी, आजकल ब्लैक कलर की आईसी होती है, क्या उसको ग्लू को सॉफ्ट करने के लिए भी कुछ आता है? केमिकल्स आते हैं डिफरेंट। बाकी तो हम इसके स्क्रैपर की मदद से भी उतार सकते हैं। हम यहाँ पे ट्रेनिंग भी देते हैं कि ग्लूड आईसी को कैसे निकाला जाए 100% सेफ तरीके से। उसके अलावा कुछ केमिकल्स भी आते हैं जो हम उस केमिकल की मदद से भी हम निकाल सकते हैं।
ये केमिकल का यूज़ क्या होता है? केमिकल का यूज़ यही होता है जैसे कि हमारी कोई भी आईसी है उसके ऊपर हमें ये डालना है और एक बूंद डालने के बाद उसे 5 मिनट भी छोड़ेंगे तो वो ग्लू बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, रबड़ की तरह आराम से निकल जाएगा। ठीक जी बिल्कुल। और यहाँ पे आप देखेंगे रोजिन, अभी तक आपने मेड इन चाइना देखी होंगी, आज मैं आपको मेड इन इंडिया रोजिन दिखाता हूँ, हाई क्वालिटी रोजिन। सर मेड इन इंडिया तो मगर अधिकतर डार्क कलर होता है, ये तो मेड इन इम्पोर्टेंट लग रही है। देखिए ये जो अभी तक आपने देखी होगी वो अभी तक आपने मेड इन चाइना देखी होगी, ये मैं आज आपको फर्स्ट दिखा रहा हूँ कि मेड इन इंडिया और कलर सेम कलर है इसका। जी बिल्कुल बिल्कुल, कलर भी आप देखेंगे काफी लाइट है और बहुत अच्छी क्वालिटी की ये रोजिन है। सर इसका प्राइस क्या रहने वाला है? इसका प्राइस है, साइज होते हैं इसके अलग अलग, जो छोटा साइज है वो 15 रुपए का है, जो बड़ा साइज है वो 20 रुपए का है। ठीक है। और यहाँ पे हम नोजल की बात करें, जो बैंड नोजल है ये 2 टाइप की आती है, एक तो 861 DW में लगने के लिए हो गई, अलग अलग साइजेस हैं, और दूसरी हो गई आपकी जो यूनिवर्सल होती है, किसी भी असेंबली में लग जाती हैं। तो अगर हम इसकी प्राइस की बात करें, जो 861 DW की है वो आपको मिलने वाली है आपके व्यूअर्स के, आपके चैनल पे आने ये वीडियो आ रही है तो मैं कुछ स्पेशल डिस्काउंट भी दे रहा हूँ यहाँ पे। ये हम दे देंगे सिर्फ और सिर्फ 220 रुपए की, 220 रुपीज़ की। और अगर हम यूनिवर्सल की बात करें तो यूनिवर्सल आपको मिल जाएगी सिर्फ 150 रुपए में नोजल। जी, और अगर हम और भी बहुत सारी चीजें हैं, आप देखें। मैं बीच में आपकी बात कर रहा हूँ सर, अगर किसी का जो बजट ज्यादा नहीं है, अगर वो 3-4 हज़ार रुपए का माल मंगाना चाहता है तो वो पॉसिबल है? बिल्कुल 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 पॉसिबल है। मेरी वेबसाइट भी है bestservicesdelhi.com, मेरी वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं। अगर कुछ लोगों को प्रॉब्लम आ रही है ऑनलाइन ऑर्डरिंग में या कुछ और, तो मेरे नंबर्स आप दे ही देंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वो डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप के थ्रू ऑर्डर दे सकते हैं, हमारी मोबाइल ऐप है वो ऐप के थ्रू ऑर्डर दे सकते हैं, वेबसाइट के थ्रू ऑर्डर दे सकते हैं और कॉल के थ्रू भी ऑर्डर दे सकते हैं। और सर जैसे कि वीडियो कंटिन्यू करते हुए, जैसे कि एक सोल्डरिंग आयरन दिख रहा है, ये इसका क्या फीचर है सर, इसके बारे में? बिल्कुल, जैसे कि सोल्डरिंग आजकल आपने देखा होगा, पहले सोल्डरिंग स्टेशन आते थे बड़े बड़े भारी भारी से, वो होता था टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए। इस आयरन में क्या है कि आपका टेम्परेचर कंट्रोल यहीं से हो जाएगा। अच्छा, और कितने वाट का होगा सर ये? 60 वाट का है, 60 वाट का आयरन है ये। और 60 वाट का आयरन है। वाट का मतलब ये होता है कि अगर हम कोई प्रिंट वगैरह का काम कर रहे हैं, अगर उसके अंदर हमारा आयरन ज़्यादा हीट होगा तो जाहिर सी बात है वो हमारा प्रिंट उखड़ जाएगा। बाकी इस आयरन की मदद से आप अपना टेम्परेचर मतलब सेट कर सकते हैं और सेट करने के बाद इजीली इससे हम कोई भी काम कर सकते हैं। जी बिल्कुल बिल्कुल। और बाकी एक पीपीडी के बारे में जैसे मैंने आपको बताया, पीपीडी आती भी 2 डिग्री की है, 183 और 138। जहाँ तक मेरा मानना है कि मैक्सिमम यूजर्स को नहीं पता होता 183 है या 138 मैं यही बोलने वाला था। ये डिग्री का क्या चक्कर होता है सर? डिग्री का एक्चुअली क्या होता है, डिफरेंट आईसी में डिफरेंट तरीके से किया जाता है, वो हम अपनी ट्रेनिंग में पूरा समझाते हैं। बाकी जो समझना चाहते हैं, ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, तो आप उनको बिल्कुल कह सकते हैं कि नीचे कमेंट करें, तो उसके लिए भी जितने ज्यादा कमेंट आएंगे तो बिल्कुल हम वीडियो बनाएंगे, उसके लिए आपके साथ मिलकर बिल्कुल वीडियो बनाएंगे, क्योंकि अभी बताऊंगा तो वीडियो काफी बड़ी हो जाएगी। जी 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 जी। चलिए, वीडियो के साथ साथ जैसे कि देख रहे हैं सर, ये एक बोतल और रखी है, ये क्या चीज़ है? ये स्पेशल ओका क्लीनर है, ओसीए ग्लू क्लीनर, जो आपका आईफोन X, XR, XS, 11, 11 Pro, 11 Pro Max उनका ग्लू का क्लीन करने के लिए एक स्पेशल क्लीनर है, ओसीए का ग्लू क्लीन करने के लिए। फ्रेंड, जैसे कि आप देख रहे हैं ये आईफोन के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, जैसे कि सर ने आपको बताया। और सर ये किस रेंज में रहने वाले? ये 400 रुपये का, 400 का ये है। 400 का ये आपको 400 में ओनली मिलने वाला है। और इसके साथ साथ जैसे कि आगे बढ़े, तो अगर आगे बढ़ रहे हैं तो हम देख रहे हैं सर वो एक लैपटॉप, सर क्या चीज़ है ये? टैब है, क्या चीज़ है ये? बेसिकली आपका मिनी कंप्यूटर आप मान सकते हैं, कंप्यूटर है ये। अच्छा जी हाँ बिल्कुल। बस इसमें आपके टच स्क्रीन भी है, टैब का भी आप काम कर सकते हैं, कंप्यूटर भी है, वाईफाई भी कनेक्ट कर सकते हैं, यूएसबी भी है, लैन केबल भी कनेक्ट कर सकते हैं, सब कुछ इसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, एज अ कंप्यूटर इसको यूज कर सकते हैं। और बड़ी स्क्रीन पे देखना चाहते हैं तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसके अंदर HDMI पोर्ट भी दी गई है। अगर आपके पास घर में कोई बड़ी स्क्रीन है, उस पर अगर आप इसका पिक्चर देखना चाहते हैं तो आप इजीली देख सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये विंडो टीवी बॉक्स X8S। जी बिल्कुल। और इसका जो प्राइस होने वाला है वो है 9,000 रुपीज। लो, अब ये जो वीडियो रहने वाली है ये फुल प्राइस के साथ रहने वाली है। अगर फिर भी अगर किसी का प्राइस छूट जाए बताने से, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर देना, वहां जाकर आपको प्राइस पता चल जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल। और इसके साथ हम बात करें यूनिवर्सल चार्जर की, यूनिवर्सल चार्जर, बैटरी चार्जर की काफ़ी डिमांड रहती है मार्केट में। ये डिस्प्ले के साथ है, आप देखेंगे डिस्प्ले भी लगी हुई है इसके अंदर। और ये विद डिस्प्ले सर, ये एंड्रॉइड या आईफोन? ये एंड्रॉइड आईफोन सारे, इसमें आप देखेंगे काफ़ी सारे जैक हैं। इसके अंदर काफ़ी सारे आपको जैक मिलने वाले हैं, एंड्रॉइड के लिए भी होगा और ये आईफोन के लिए भी होगा। सर ये किस रेंज में? ये 700 का, 700 रुपये का मिल जाएगा। ये 700 रुपये में आपको मिल रहा है। और कनेक्टर की बात करें तो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ये 18 कनेक्टर के आपको साथ मिल रहा है और ये सिर्फ 700 में मिल रहा है।
और ये तो अगर मान के चले तो ये तो 50 रुपीज़ कनेक्टर भी नहीं पड़ा एक तरह से। बिल्कुल। और ये एक मैं आपको नई चीज़ दिखाना चाहूँगा, बॉल्स, आईसी बॉल्स। ये आईसी बॉल किस काम आते हैं, इसके लिए भी आपके मन में एक डाउट चल रहा होगा। चलिए मैं ये भी क्लियर कराता हूँ। सर इसके बारे में भी बताइए क्या चीज़ है। ये आईसी बॉल्स हैं, जैसे कि जनरली लोग यूज करते हैं, जब हम स्टेंसिल रखते हैं इसके ऊपर बॉल डालेंगे, हाँ। तो और उसके ऊपर हीट मारेंगे, सारी बॉल्स उस पर चिपक जाएंगी। और दूसरा काम क्या होता है कि जब हम पीपीटी से बॉल्स बनाते हैं, कई बार एक दो बॉल मिस हो जाती है, तो उसके चक्कर में क्या करना पड़ता है, सारी बॉल साफ करनी पड़ती है, दोबारा से सारी बॉल्स बनानी पड़ती हैं। तो इन बॉल्स के आ जाने के बाद वो आपका जो मेहनत डबल ट्रिपल लग रही है वो खत्म है। अगर आपकी 2 बॉल मिस है, एक बॉल उठाइए, लगाइए, हीट कीजिए, दैट से। और सर ये साइज मतलब सारे मिलते हैं, बहुत सारे साइज आते हैं इसमें, सभी तरीके के साइज आपको हमारे पास मिल जाएंगे। और ये किस रेंज में रहने वाली है सर स्टार्टिंग? इसकी जो स्टार्टिंग है 150 रुपए से स्टार्टिंग है पर बॉटल की, और एक बॉटल में अगर हम माने तो 25,000 बॉल एक बॉटल में है। 25,000 एक बॉटल के अंदर 25,000 आपको मिलने वाली है। देख लेते हैं कि आगे और क्या क्या मिलने वाला है। आगे मिलने के साथ साथ जैसे कि आप देख रहे हैं DL 100 रखा हुआ है, ये क्या काम आएगा, चलिए इसके बारे में भी सर से पता करते हैं। सर ये क्या चीज़ है? ये आईफोन की डिस्प्ले से हम चेक कर सकते हैं, और साथ के साथ क्या होता है, जब हम हैंडसेट चेंज करते हैं, हैंडसेट की डिस्प्ले चेंज करते हैं, तो डिस्प्ले का प्रोग्राम रीड करके दूसरी डिस्प्ले में राइट करना होता है, तो उस काम भी आता है। यहाँ पे इसके साथ आपको 3 जिक मिलती है, मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे डेटा केबल मिलती है, ये 3 जिक मिलती हैं आपको आईफोन की। ये आईफोन की जैसे कि आप देख रहे हैं 1 बाय 1 3 जिक मिलती है। सर इससे प्रॉपर डिस्प्ले ऑन हो जाती है या? बिल्कुल बिल्कुल 100% चेक हो जाती है, प्रॉपर ऑन भी हो जाती है, और डेटा भी आप एक डिस्प्ले का निकाल के दूसरे डेटा डिस्प्ले में ट्रांसफर कर सकते हैं। और जैसे कि अगर आपकी शॉप है और आप थोड़ी बहुत देर के लिए बाहर जाते हैं, कहीं जाते हैं, या आप उन पर निगरानी रखना चाहते हैं, या इस तरीके से कोई सिक्योरिटी पर्पस, जैसे कोई कस्टमर के साथ ही अगर आप सिक्योरिटी करना चाहते हैं, तो इसके लिए सर हमें इसके बारे में भी बताइए कुछ। ये क्या चीज़ है आपके पास? बिल्कुल, जैसे हम सीसीटीवी लगाते हैं, उसमें क्या होता है कि आपका खर्चा बहुत आ जाता है। सीसीटीवी का बॉक्स लगेगा, उसके अंदर हार्ड डिस्क लगेगी, कैमरा लगेगा, ना उतनी क्लियरिटी आती, ना उतना एरिया कवर होता है एक कैमरे से, वॉइस भी रिकॉर्ड नहीं होती है जो नॉर्मल सीसीटीवी लगाते हैं, और आपका खर्चा 7,000 से लेकर 50,000 रुपए तक आता ही आना है जी। इसको आप खुद ले जाके खुद ही इंस्टॉल कर सकते हैं। जस्ट आपको प्लग एंड प्ले करना है और मोबाइल में आपका ये इंस्टॉल हो जाएगा। मेमोरी कार्ड इसमें रिकॉर्डिंग के लिए डल जाएगा, ठीक है। और आप इसको कहीं पे भी लगाएंगे, जो भी बातचीत भी हो रही है वो भी रिकॉर्ड होगी। और ये वाइड एंगल है, मतलब आपने मान के 380 पूरा इधर से लेके इधर तक एक कैमरे में पूरी आपकी शॉप, पूरा आपका घर कवर हो जाएगा जी। और साथ ही साथ इसमें मोशन अलार्म भी है। मान लीजिए आप घर से बाहर जा रहे हैं, आपने मोशन सेंसर ऑन कर दिया, अगर कोई भी चीज़ कोई भी उस मोशन सेंसर से आगे निकलेगा तो ये अलार्म बनाएगा और उसकी फोटो खींच के आपकी मेल आईडी पे भेजेगा और आपको भी सायरन सुनाई देगा। तो सर जरूरी है इसको शॉप में लगा सकते हैं, घर में भी पॉसिबल? बिल्कुल, शॉप में भी लगा सकते हैं, घर पे भी लगा सकते हैं। बहुत ही ईजी है इसको इंस्टॉल करना। कोई भी जिसको बहुत कोई नॉलेज भी नहीं है वो भी इसको इंस्टॉल कर सकता है, बहुत ईजी कर सकता है। जस्ट दीवार पे कील ठोक के आप लगा सकते हैं, बहुत ही आसान है इसको इंस्टॉल करना। और सर 1 बाय 1 करके जैसे आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ते हुए देख रहे हैं यहाँ पे 2 ब्रशेस भी रखे हैं, ये किस काम आएंगे सर? ये मदरबोर्ड क्लीनिंग के काम आते हैं। क्या होता है कि कुछ हल्की क्वालिटी के ब्रश होते हैं, कोई हाई क्वालिटी के भी होते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे बहुत हार्ड ब्रश है और बहुत इजीली ये पीसीबी को क्लीन करता है। हाँ सर, ये किस रेंज में रहने वाला है? ये अलग अलग रेंज होती है। अगर हम बात करें, जैसे ये बिल्कुल सिंपल ब्रश है जी। अगर हम इन दोनों ब्रशों की बात करें, ये 20 रुपए से स्टार्ट है, 20 रुपीज से। 20 रुपीज से आपको स्टार्टिंग मिल रही है आपको। हाई क्वालिटी 250 रुपए तक इसकी क्वालिटी जाती है। डिफरेंट क्वालिटियां सारी हमारे पास मिलेगी। और जैसे कि आप देख रहे हैं ये सिंगल साइड है, और जैसे कि अभी आपने देखा ये 2 in 1 है, तो 2 in 1 के साथ साथ और सर के हाथ में भी वो भी 2 in 1 है। आपकी जो रिक्वायरमेंट है, आप रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप वो ले सकते हैं। और रिक्वायरमेंट को देखते हुए चलिए वीडियो आगे भी लेकर चलते हैं। आगे ले जाने का मतलब मेरा यह है कि जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि डिजिटल मल्टीमीटर वगैरह ये आपको दिख रहे होंगे। सर इनके बारे में बताएं। ऊपर मैकेनिक भी रखा है, नीचे एक डिजिटल मीटर और भी रखा है। ये बिल्कुल, मैं आपको दिखाता हूँ। दोनों मल्टीमीटर जो है वो सेम फैक्ट्री के हैं। आप क्वालिटी देखेंगे, ये आप क्वालिटी देख सकते हैं। मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये S890 है और ये मैकेनिक का है। मैकेनिक का मल्टीमीटर भी आपको बहुत ही अच्छी रेंज में मिल जाएगा और बिल्कुल सेम उसी क्वालिटी का मैंने आपको दिखाया। आप दोनों के फंक्शन और दोनों सारी चीज़ें देख सकते हैं। ये आप देख लीजिए, सेम मीटर हैं दोनों, देखने में कोई फ़र्क नहीं है इनमें। और अंदर से भी मशीनरी भी इनमें सेम ही होगी क्योंकि एक ही फैक्ट्री का माल है। और माल के साथ साथ जैसे कि अब आप प्राइस की बात है, तो सर इनका प्राइस क्या रहने वाला है? मैकेनिक का 1500 रुपये का, और अगर हम इसकी बात करें तो ये मिलेगा 1100 रुपये का।
अब आप देख सकते हैं चॉइस आपके हाथ में, सिर्फ इस पे मैकेनिक की स्टैंप है और इस पे मैकेनिक की स्टैंप नहीं है। माल एक ही है, एक 1100 रुपये में मिलने वाला है और एक 400 रुपये के बेनिफिट पे आपको 1100 रुपये में मिलेगा और एक 1500 रुपये में मिलेगा। चॉइस आपकी है जी बिल्कुल, और अंदर से भी बिल्कुल सेम टू सेम है, हमने खुद चेक किया हुआ है इसको ओपन करके, सेम सर्किट है, सेम फैक्ट्री का। फ्रेंड जैसे कि आप देख रहे हैं 1 बाय 1 हम सारी चीजें पता कर रहे हैं, आगे भी कुछ केमिकल वगैरह रखे हुए हैं। चलिए इनके बारे में भी कुछ नॉलेज ले लेते हैं, ये किस का मतलब किस काम आते हैं सर, इनके बारे में थोड़ा सा जी नॉलेज। मैं बिल्कुल थोड़ा फास्ट में बता देता हूँ आपको। ये जो पर्टिकुलर ये वाला केमिकल है KCS618, ये पर्टिकुलर कुछ ग्लू होते हैं जो हम साफ करते रहते हैं, साफ ही नहीं होते। जनरली वो ओप्पो वगैरह के R7 से लेके अपने X20 हो गया, आपका X7 हो गया, और काफी मॉडल है जिनके ग्लू इजीली साफ नहीं होते। तो इस केमिकल की मदद से वो हम ग्लू बहुत इजीली साफ कर सकते हैं। सेकंड, अगर हम बात करें एज में जैसे भाई लोगों आपको बहुत प्रॉब्लम आती होगी कि जब हम सफाई करते हैं टच बंद हो जाती है कई बार, हाँ, और समझ ही नहीं आता कि टच बंद हुई क्यों है। वो जनरली गलत केमिकल को यूज करने की वजह से होती है। तो उसके लिए ये स्पेशल केमिकल आ गया है फाइनल क्लीनिंग के लिए। अगर आप इससे क्लीन करेंगे वो टच बंद होने की शिकायत नहीं आएगी। उसके बाद हम एक यूनिवर्सल ग्लू की बात करें 8444, ये हमारा खुद का ही मैन्युफैक्चरिंग है। इस ग्लू क्लीनर में सबसे बड़ी खासियत क्या है, ये लगभग आईफोन है, चाहे सैमसंग है, चाहे MI है, कोई भी है, जस्ट आप कपड़ा गीला करके उसके ऊपर रख देंगे और थोड़ी देर बाद वो कपड़ा हटाएंगे तो ग्लू ऐसे साफ हो जाएगा जैसे पहले कभी था ही नहीं। और उसके बाद अगर हम बात करें, यहाँ पे और भी कई लगे हुए हैं। ये स्प्रे वाला भी हमारे पास लगा हुआ है, आप देख सकते हैं, फाइनल क्लीनर। और ये 530 की बात करें, जैसे 530 पहले स्प्रे में आता था, अब ये नॉन स्प्रेड 530 आ गया है, जिसमें खासियत क्या है कि उसमें माल कम निकलता है। जो स्प्रे वाला होता है उसमें यूजेज पूरी नहीं होती, इसमें आपको माल भी पूरा मिलेगा, ज़्यादा भी चलेगा और क्वालिटी भी ज़्यादा बेहतर मिलेगी। तो सर इसमें और इसमें मतलब क्वांटिटी में फर्क है? जी बिल्कुल, उसमें कम क्वांटिटी मिलेगी, इसमें ज़्यादा मिलेगी। जैसे कि आप देख ही रहे, मैं हर चीज़ को आपको डिटेल वाइज डिटेल दिखा रहा हूँ और विद प्राइस के साथ ये वीडियो रह रही है। और विद प्राइस के साथ साथ रहने के साथ सर, जैसे ये कंटेनर में ये जो रखे हुए हैं टीम्स में, इसमें क्या चीज़ है जो आपके बेस्ट सर्विसेज है? जी बिल्कुल, ये जो बेस्ट सर्विसेज का है, ये एडवांस क्लीनर है जो मदरबोर्ड क्लीन करते हैं। जनरली IP वगैरह से भी कर रहे हैं, 40 रुपये 50 रुपये लीटर के केमिकल से भी कर रहे हैं। लेकिन जो लोग IC का काम करते हैं वो उन केमिकल्स को यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि ऑक्सीडाइजेशन और क्रोजन आने का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। तो उसके लिए एक स्पेशल केमिकल है, वो ये वाला केमिकल है, इसके थ्रू आप PCB क्लीन कर सकते हैं। मैं आपको प्राइजेज भी बता देता हूँ। अगर हम इसकी बात करें, ये है 400 रुपये का, और 8444 की अगर हम बात करें, ये मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 150 रुपये में। और अगर हम उसकी बात करें और एज क्लीनर की बात करें, क्लीनर के प्राइस की बात करें, ये आपको मिल जाएगा 400 रुपये में। और बेस्ट सर्विस का जो फैल्कॉन है वो मिल जाएगा 150 रुपये में। क्वांटिटी भी ज़्यादा रहेगी। क्या होता है, जब स्प्रे से हम कपड़ा लेते हैं और स्प्रे करते हैं, आधा स्प्रे में आता है, आधा इधर उधर बिखर जाता है, तो क्या होता है, स्प्रे बहुत जल्दी खत्म होता है। इसीलिए हमने ये इस टाइप का 530 बनाया है, जो हम बॉटल में डाल सकते हैं, कांच वाली बॉटल में या प्लास्टिक की पिच बॉटल में डाल सकते हैं, और ज़्यादा चलता भी ज़्यादा है और क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी देता है। और इसके साथ सर ये एक चीज और मुझे दिख रही है, ये कहाँ यूज कर सकते हैं हम इसे? ये बेसिकली ट्विजर आयरन है। जैसे कई बार क्या होता है कि हमें कोई बड़ा कंपोनेंट निकालना है, तो एक तो ये टेम्परेचर कंट्रोल्ड भी है जी, और इसमें 2 आयरन होते हैं। ये देखिए, ये 2 आयरन है। इसको हम सेट करके, इसको पतला मोटा करके हम कोई कंपोनेंट उठाना है तो इसकी वजह से हम कंपोनेंट पूरा उतार भी सकते हैं। जी बिल्कुल। और इसके साथ साथ जैसे कि मैं आगे भी देख रहा हूँ सर, यहाँ पर शॉर्ट किलर वगैरह भी रखा हुआ है सर, इसके बारे में कुछ बताएं। जी बिल्कुल, ये शॉर्ट किलर जो है, अगर हम शॉर्ट किलर की बात करें, ये फॉन्गकोंग का ओरिजिनल शॉर्ट किलर है। शॉर्ट किलर का जो जन्मदाता है, जिन्होंने शॉर्ट किलर को बनाया, जो फर्स्ट कंपनी है चाइना में, वो है फॉन्गकोंग। तो हम फॉन्गकोंग का ओरिजिनल शॉर्ट किलर ही सेल करते हैं। शॉर्ट किलर में क्या फायदा क्या है कि आप नॉर्मल शॉर्टिंग में निकाल सकते हैं, और प्राइमरी लाइन की भी निकाल सकते हैं, सेकेंडरी लाइन की भी निकाल सकते हैं। लेकिन लोगों को जानकारी नहीं है सेकेंडरी लाइन की कैसे निकालें। वो बैटरी माइनस प्लस पे रखते हैं और सोचते हैं सेकेंडरी लाइन की निकल जाएगी। नहीं, ऐसा नहीं होता। जिस पर्टिकुलर लाइन में शॉर्टिंग है वहां पे हमें पावर देनी होती है इसके थ्रू, तब जाके शॉर्टिंग निकलती है। सेकंड, मैं एक व्यूअर्स को और बताना चाहूंगा, उन पे भ्रांति है कि शॉर्ट किलर सेट को डेड कर देता है। वो बेसिकली शॉर्ट किलर को गलत तरीके से यूज करते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अगर आप पावर सप्लाई को 30 वोल्ट पे कर देंगे और सेट को ऑन करेंगे, आप कहेंगे सेट डेड हो गया। वो तो होगा ही होगा सर, होगा ही होगा। तो आप कहा जाए कि सेट डेड हो गया, तो उसमें सप्लाई की कोई गलती नहीं है, वो चलाने वाले की दिक्कत है। तो वही चीज शॉर्ट किलर में है। शॉर्ट किलर बहुत अच्छी चीज है। ये कैसे यूज होता है, इसके लिए पहले आप मदरबोर्ड लीजिए, उस पर रोजिन का स्मोक लगाइए, उसके बाद बैटरी माइनस प्लस पे इसको लगाइए, इसकी माइनस प्लस लगाइए। ये उस कंडीशन में लगाना है जब प्राइमरी शॉर्टिंग है, वरना अगर सेकेंडरी शॉर्टिंग है तो वो बैटरी माइनस प्लस से कभी नहीं निकलती। उसके लिए उसकी लाइन में जाके शॉर्टिंग निकालनी होती है। तो प्राइमरी शॉर्ट लाइन में अगर हमने शॉर्टिंग निकालनी है तो ऐसा नहीं है, जनरली लोग क्या करते हैं, लगा के छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं करना है।
हम लगाएंगे 3 सेकेंड। अगर कोई छोटा कंपोनेंट बर्न होगा तो वो 3 से 5 सेकेंड के अंदर अंदर बर्न हो जाएगा। अगर कोई आईसी हीट हो रही है, हम उसको लगा के नहीं रखना है, उसको हटा देंगे, जो आईसी हीट हो रही है उसको रिमूव करेंगे, देन फिर अप्लाई करेंगे। क्योंकि काफी भाई मेरे को कमेंट भी करते हैं कि सर शॉर्ट किलर से क्या आईसी की भी शॉर्टिंग निकलती है? नहीं, अगर आईसी शॉर्ट है तो वो बर्न करेगा ना उसको। जब बर्न होगा, नीचे बॉल्स हैं, जगह मिलेगी नहीं, तो मदरबोर्ड भी डैमेज हो सकता है। तो ध्यान रखें भाइयों, इसको लॉन्ग टाइम तक लगा के नहीं छोड़ना। ऐसा नहीं है कि आपने मदरबोर्ड लिया, लगा के छोड़ दिया, शॉर्टिंग निकल जाएगी। हाँ, निकल जाएगी अगर आईसी में शॉर्टिंग नहीं है तो। छोटे कंपोनेंट्स में शॉर्टिंग है वो निकल जाएगी, क्लियर हो जाएगी। अगर आईसी ही शॉर्ट है तो वो आपका मदरबोर्ड को भी डैमेज कर सकती है। तो उसका तरीका क्या है, आपको 5 सेकंड लगाना है बस। अगर आईसी हीट हो रही है तो आपको आईसी निकाल के फिर शॉर्टिंग निकाल देनी है। अगर आईसी शॉर्ट है तो नहीं लगा देनी है। और सर 1 बाय 1 जैसे हम आगे बढ़ते जा रहे हैं, और भी यहाँ पर कुछ डाइयाँ भी रखी हुई है। सर ये किस पर्पस के लिए आपने रखी है? जी बिल्कुल, मैं आपको दिखाता हूँ। आज अब हमने एक बहुत ही स्पेशल मोल्ड लॉन्च किया है मार्केट में। अभी मैं सही बताऊँ, हमने लॉन्च भी नहीं किया है, अभी आया ही है बस। तो आप आ गए तो आपके चैनल पे ही इसका उद्घाटन कर देते हैं हम लोग। देखिए बेसिकली ये आप देखेंगे, इसमें एक रबड़ है और 3 ये हैं, ठीक है, डाई हैं। और हम अगर पुराने वाले की बात करें, पुराने वाले में क्या होता था, 2 रबड़ होती थी। हाँ, और आपके ये 4 से 5 पीसेज होते थे, किसी में 4 होते थे, किसी में 5 होते थे जी। तो अब लोग सोचेंगे ये तो 3 वाला है, ये तो काम करेगा ही नहीं। करेगा ही नहीं सर, क्योंकि बिल्कुल करेगा। कैसे करेगा मैं आपको बताता हूँ। हमने क्या किया, ये आप रबड़ देखिए, इसकी क्वालिटी देखिए। एक तरफ से ये फ्लेक्स कट होती है, एक तरफ से प्लेन होती है। और आप इसको स्मूथनेस और सारी चीजें चेक कर सकते हैं। क्वालिटी आप अपने हाथ में लेके आप देखिए कितनी अच्छी क्वालिटी है। हार्ड भी है सर थोड़ी, और ये सॉफ्ट भी है, और बाकी क्वालिटी इसकी जबरदस्त लग रही है, क्योंकि ये हाथ से ग्रिप भी ऐसी हो रही है, स्लिप भी नहीं हो रही। स्लिप भी नहीं हो रही। इसमें एक और खासियत है, एक तो हम इस चीज की गारंटी देते हैं कि आपका जो बबल फ्री, जैसे आपने देखा होगा कॉर्नर्स पे बबल रह जाते हैं, इसमें हमारी 100% गारंटी है, नहीं रहेंगे। और 2 रबड़ को हमने कैसे डाइवर्ट कर दिया, इस तरफ से लगाएंगे आप ओसीए लगा सकते हैं, इस तरफ से आप एलसीडी लगा सकते हैं। एलसीडी लगा सकते हैं जी बिल्कुल। और दूसरी अगर हम बात करें इसकी, ऐसे ही ये वाला मोल्ड बना दिया, एक तरफ ओसीए के लिए और एक तरफ एलसीडी के लिए। 2 in 1 मोल्ड बना दिया है। अभी तक ये नहीं आया। और एक और चीज, अभी तक क्या होता था, हम जो ग्लास लगाते थे वो ग्लास नीचे गिर जाता था, आपने देखा हो तो। जैसे 100% गिरता है, वो टेप लगाते हैं, टेप लगानी पड़ती है, जुगाड़ करना पड़ता है। जुगाड़ करना पड़ता है। जैसे यहाँ पे हम ग्लास रखेंगे, क्या होता है जब हमने लगा दिया, हाँ। कई बार मशीन में से ग्लास नीचे गिर जाता है और अगर ध्यान नहीं दिया तो डिस्प्ले खत्म है। इसमें जो है, मैं आपको अभी ग्लास लगा के दिखाता हूँ, ग्लास नहीं गिरता है। मैं आपको बताता हूँ इसमें खासियत क्या है। जैसे ये ग्लास है, पहले क्या होता था, हम लोगों को इस तरीके से ग्लास लगाना पड़ता था और यहाँ पे टेप मारनी पड़ती थी, या कई बार ये गिर जाता था, ये नीचे से गिर जाता था और डिस्प्ले खराब हो जाती थी। अब हमने इसमें पूरा कंसेप्ट ही चेंज कर दिया है। यहाँ पे इस तरीके से ग्लास लगेगा, मैं दिखा देता हूँ लगाने के बाद। और 100% फिटिंग सही आएगी, कहीं इधर उधर गिरने का या कोई भी चांस नहीं है। मगर साथ में ये भी है ना सर, ग्लास उनके पास अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। अगर उनके पास नकली ग्लास है तो वो तो आउट भी हो सकता है। देखिए नकली ग्लास तो डैमेज कर भी सकता है, आउट भी हो सकता है, दिक्कतें आ सकती हैं। जैसे आप ये देखेंगे कि हमने यहाँ पे 4 ये लगे हुए हैं, निकले हुए हैं इसके लॉक्स। अब ये लॉक हो गया है, अब ये ग्लास नीचे नहीं गिरेगा, अभी ग्लास नीचे नहीं गिरेगा। और समीर जी एक और दूसरी खासियत बताऊंगा मैं आपको, जब हम ये मशीन में लगाते हैं और ये नीचे आता है तो आपने देखा होगा पहले मशीनों को हमें 2 स्टेप चाहिए होती थी कि 2 स्टेप मशीन चाहिए ही चाहिए, क्योंकि पहले यहाँ पे आके वो मशीन थोड़ी नीचे आती है, इसको हीट करती है। हाँ। जब ये हीट हो जाता है उसके बाद आगे नीचे लैमिनेट करती है। लेकिन इसके लिए 2 स्टेप की जरूरत ही नहीं है। अगर सिंगल स्टेप में भी सीधा आएगा, क्योंकि इस वक्त सीधा ग्लास हीट होगा। अच्छा जी, तो इसके लिए हमें 2 स्टेप मशीन की भी जरूरत नहीं है। और इसके अंदर ये भी बेनिफिट है, इसके अंदर पार्ट में मतलब 3 के अंदर आता है, और 3 के अंदर आता है। कुरियर चार्ज कम लगेगा, कुरियर चार्ज कम लगेगा, मेंटेनेंस कम रहेगी। वरना 5 में 4 में ढूंढते रह जाते हैं कौन सी प्लेट कहाँ लगेगी, कहाँ नहीं लगेगी, भारी भी हो जाता है, संभाल के रखना भी जरूरी। और आप समीर जी अगर क्वालिटी देखें इसकी, अगर एल्युमिनियम की क्वालिटी देखें और इसकी क्वालिटी देखें तो आपको इसमें ही फर्क नजर आएगा। और फर्क के साथ साथ जैसे कि मैं इनको दिखाई देता हूँ, जैसे कि आप देख रहे होंगे इसके ऊपर प्रॉपर टेपिंग वगैरह सब कुछ लगाई गई है, और इसके ऊपर देख रहे होंगे नॉर्मल है। और नॉर्मल के साथ साथ तो जैसे कि आप देख रहे होंगे, जैसे सर ने अभी बताया कि इसके ऊपर हम ग्लास रखते हैं वो नीचे गिर जाता है, और सर ने इस फ्रेम के अंदर हमें जब ग्लास लगाकर दिखाया और हाथ से उन्होंने गिराने की भी कोशिश करी, वो ग्लास फिर भी बाहर नहीं निकला। तो इसके साथ साथ जैसे कि आप देख ही रहे, मेंटेनेंस भी आपके लिए सही है। और दूसरी बात ये कि आपके पास अगर 2 स्टेप मशीन नहीं भी है तो आप उसमें भी इसको इजीली यूज कर सकते हैं। सर इसका प्राइस क्या रहने वाला है?
इसका प्राइस भी कम हो गया क्योंकि इसमें एल्युमिनियम कम लग रहा है, तो प्राइस भी कम हो गया और क्वालिटी को हमने बहुत ज्यादा इंप्रूव कर दिया है। सर उससे एडवांस है, जबकि इसका प्राइस तो इससे ज्यादा होना चाहिए। जी बिल्कुल ज्यादा होना चाहिए, लेकिन बेस्ट सर्विस की खासियत यही है कम पैसों में अच्छी चीज लाना। ये आप लोगों को मिलेगा S6H से लेकर S10 प्लस तक सिर्फ और सिर्फ 3500 रुपए का, 3500 में ये आपको रहने वाला है। और मिलने के साथ साथ जैसे कि आप देख रहे हैं, जल्द से जल्द इसको बुक करने की कोशिश करें, क्योंकि वीडियो जब जब ये चलेगी तो आप जानते ही हैं कि ऑर्डर तो चारों तरफ से आएंगे, मगर जो फर्स्ट लेगा वही बेनिफिट रहेगा। जी बिल्कुल। और रबड़ की क्वालिटी की अगर हम बात करें, 100% गारंटी मिलेगी इस मोल्ड के साथ। अगर कभी बबल की शिकायत आती है, मोल्ड हम वापसी भी ले लेंगे, बबल की शिकायत बिल्कुल नहीं आती है। और रबड़ की जैसे सर ने बताया, इसके साथ भी आपको ये 2 रबड़ रखने की जरूरत नहीं है। ये इसके साथ भी आपको 2 रबड़ रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि सर ने जो ये टेक्नोलॉजी लेकर आए तो इसी रबड़ के, सिंगल रबड़ के अंदर ये 2-in-1 काम करती है, यही ना सर? जी बिल्कुल। और ब्रेकेज प्रोटेक्शन भी इस रबड़ में आप देखेंगे, ये बहुत ज्यादा सॉफ्ट रबड़ है, ये थोड़ी हार्ड होती है। हार्ड है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। और अगर हम बात करें ग्लासेस की, अगर हम इसके बाद ग्लासेस की बात करें, 100% ओरिजिनल और हाई क्वालिटी ग्लास इसमें आपको मिल जाएंगे। चलिए ग्लासेस की बात है अगर, तो ग्लासेस देख सकते हैं आप 100% ओरिजिनल और आपको हाई क्वालिटी में भी आपको मिल जाएंगे। और ग्लासेस का पहचान, मतलब जैसे मार्केट में जो ग्लास बिक रहे होते हैं या इनके पास ग्लासेस, सर इसके अंदर कुछ फर्क होता है? जी बिल्कुल होता है। एक ए क्वालिटी और बी क्वालिटी आपने सुना होगा, ए क्वालिटी बी क्वालिटी ग्लासेस होते हैं। उनमें फर्क क्या होता है जनरली, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जैसे ग्लास है हमारे पास, इसमें क्या होगा, मान लीजिए कोई मैन्युफैक्चरिंग के टाइम पे कोई पेंट उखड़ गया, मामूली सा यहाँ पे उखड़ गया या ढंग से पेंट नहीं हुआ या कोई स्क्रैच आ गया, अच्छा। वो होते हैं बी क्वालिटी ग्लासेस। उनको आप चेक कर सकते हैं, ऐसे लाइट में लगा के चेक करेंगे, यहाँ से लाइट बाहर आएगी, क्वालिटी आपको नजर आएगी कि हाँ भाई ये। अच्छा, काफी गिलास जो हम मार्केट से खरीदते हैं उन पे मार्कर का जो डॉट वगैरह हम देखते हैं, वो शायद इसीलिए लगा होता है कि उसमें मार्कर चला देते हैं। जी बिल्कुल, मार्कर इसीलिए चलाया जाता है कि वहां से पेंट ढंग से नहीं हुआ तो मार्कर चला देते हैं उसको, वो बी क्वालिटी का माल है। क्वालिटी का ये 100% आपको बेस्ट सर्विसेज पे ए क्वालिटी का माल। अगर सर आप इतनी चीजें खोल खोल कर बताने वाले हैं तो फिर ये तो सबको प्रॉब्लम होने वाली है। बिल्कुल हो सकता है। और अगर जो भी होलसेलर भाई लोग हमारे से लेते हैं, और ग्लास की जो कॉस्टिंग है वो सिर्फ और सिर्फ 35 रुपए से हमारे पास स्टार्ट हो जाती है। लीजिए, ग्लास की भी जो क्वालिटी आपको बेस्ट क्वालिटी 3500 से स्टार्टिंग है, उसके ऊपर आप जितना चाहेंगे इतना मिल जाएगा। जी बिल्कुल, 35 रुपए से ये स्टार्ट होने वाला। फ्रेंड, 1 बाय 1 कंटिन्यू करते हुए चलिए देख लेते हैं कि सर के पास काफी सारी लाइटें भी रखी हुई हैं। लाइट के बारे में नॉलेज ले लेते हैं कि वो कितने टाइप की लाइटें हैं और वो किस काम आती हैं। सर प्लीज लाइट के बारे में थोड़ा सा बताएं। बिल्कुल, ये एक नॉर्मल लाइट है, आपने देखा होगा, सिंपल एलईडी लाइट है जी। ये लैंप के तौर पे काम होती है। आप ये देखेंगे ये बहुत ज्यादा स्लीक है, बहुत ज्यादा पतली लाइट है ये वाली। ये पतली क्यों बनाई गई है, क्या होता है जब माइक्रोस्कोप पे काम कर रहे होते हैं तो कई बार माइक्रोस्कोप की लाइट इनफ नहीं रहती, तो हम इसको इजीली माइक्रोस्कोप के नीचे एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये बड़ी वाली है, माइक्रोस्कोप के नीचे इजीली आएगी नहीं। और एक ही आप देखेंगे डबल में है, इसमें अल्ट्रा वायलेट भी है और नॉर्मल लैंप भी है। आप एक भी जला सकते हैं, 2 भी जला सकते हैं, और इसमें कंट्रोलर भी दिया गया है, उससे आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं। ये आप देखेंगे लाइट जल गई, इसको बंद कर सकते हैं, कम कर सकते हैं, ज्यादा कर सकते हैं। और ये आपकी अल्ट्रा वायलेट लाइट, जो डस्ट वगैरह को हम अगर देखना है तो उसके लिए हम डस्ट लैंप की तरह यूज कर सकते हैं। फ्रेंड, जैसे कि आपने देखा, मैंने आज आपको प्रोफेशनल टूल्स की काफी सारी रेंज दिखाई। आपकी काफी रिक्वायरमेंट आ रही थी प्रोफेशनल टूल्स को लेकर बेस्ट सर्विसेज के लिए। मैं आज आपको बेस्ट सर्विसेज लेकर आया, यहाँ पर क्या क्या है। और वीडियो बनाने के लिए तो अगर मैं 2 दिन भी अगर वीडियो बनाऊंगा तो बनती जाएगी, क्योंकि इनके पास काफी सारी चीजें मुझे दिख रही हैं। ये तो कुछ ही चीज निकाली थी, इतनी सारी चीजें कि मैंने भी हाथ जोड़ दिए सर को कि सर इससे ज्यादा वीडियो लंबी नहीं हो पाएगी। फ्रेंड, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीडियो जल्द से जल्द लाने के लिए। आज के लिए सिर्फ इतना ही। थैंक यू, बाय बाय।